इज़ वेलकम बैक टू माय चैनल जो मेरी आज की वीडियो है वो ईद स्पेशल वीडियो है वो इन लोगों के लिए वीडियो है जो ईद पे अपने आप को वाइट दिखाना चाहते हैं अपने आप को खूबसूरत दिखाना चाहते हैं तो ये उनके लिए रेमेडी है बहुत ईजी बहुत रिजनेबल प्राइस में है ये हर कोई इसको ले सकता है मीन्स कि ये इतने ही सस्ता पैकेज है तो इसमें ये है कि ये ईद स्पेशल वीडियो है जो लोग ईद पे ख़ुद को प्यारा और अपनी स्किन टून से परेशान है उनकी स्किन एक टून में नहीं है उनके गर्दन का जो कलर वो और है उनके हाथों का और है उनके पाँव का और है उनके फेस का और कलर है ठीक है डिफरेंट कलर स्किन टाइप हुई हुई है उनकी तो उन सब के लिए ये बेस्ट और रीज़नेबल प्राइस में वीडियो है ठीक है उसके लिए आपने क्या करना है सबसे पहले आपने कौन सी प्रोडक्ट लेनी है आपने लेनी है ओलिविया ये है मॉइस्चराइजिंग क्लेंजिंग मिल्क ये बहुत अच्छा है बहुत रीजनेबल प्राइस में है और बहुत सस्ता और बहुत बेस्ट रिजल्ट है मीन्स कि आप कोई भी ले लें किसी भी आप ब्रांड का ले लें आप अच्छा जितना भी अच्छा आप ब्रांड का ले सकते हैं ना आप ले लें बट इसके जो रिज़ल्ट है ना वो उसका कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये मैं यूज़ करती आ रही हूँ कितने साल से पाँच छः साल हो गए मुझे इस प्रोडक्ट को यूज़ करते हुए अब मैं कल ही इसको न्यू बाय करके आई हूँ परचेज़ किया मैंने मार्केट से अगेन इसको और ये मैं आपके लिए लेके आई हूँ तो पहले तो ये वन ट्वेंटी का मिलता था अब जैसे कि महंगाई हो गई अब ये आपको टू एटी प्लस का मिलेगा ठीक है टू एटी या टू फिफ्टी इस तरह से मिलेगा आपको ये बहुत ये अच्छा है और ये आप फुल बॉडी जो अपना है वो बना सकते हैं फुल बॉडी ये ट्रीटमेंट है फुल बॉडी आप इसको मॉइस्चराइज़र कह दें या फुल बॉडी आपकी वाइटनिंग टिप है ठीक है इसको आपने ईद तक अपनी फुल बॉडी पर आप ये अप्लाई करेंगे तो आपकी बॉडी जो है वो बहुत ज़्यादा वाइट हो जाएगी आप ख़ुद भी हैरान होंगे और आपके रिश्तेदार भी और घर वाले सब हैरान होंगे कि आपने क्या ऐसा किया है कौन से आपने ट्रीटमेंट करवाए हैं कौन से आपने फीशल्स लिए हैं जिसकी वजह से आपकी स्किन इतनी वाइट इतनी सफ़ेद हो गई है इतने आप खूबसूरत नज़र आ रहे हैं तो उसके लिए क्या करना है आपने सबसे पहले ये ओलिविया वाला जो है ये आपने मॉइस्चराइज़र क्लेंजिंग मिल्क ले लेनी है और आपने ये एक पैकेट इसका ले लेना है पोटोन का जो कि मार्केट में बहुत ज़्यादा फेमस हुआ हुआ है इसके आपने देखे हैं कि काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट्स भी मिल रहे हैं तो आप ये दोनों सिर्फ बाय करके रख लें ठीक है इन दोनों को आपने बाय करना है तो ये आपके कोई फाइव हंड्रेड रुपीज़ के बनेंगे ठीक है या सिक्स हंड्रेड इसके राउंड अबाउट बनेगा सिक्स हंड्रेड का ये आपका जो बनेगा ये आपके थ्री टू फोर मंथ ईजिली चल सकते हैं तीन से चार मंथ आप इसको चला सकते हैं ये बहुत अच्छा और रीजनेबल है और बहुत वाइटनिंग वाले रिजल्ट्स है इसके मैंने ख़ुद भी इसको यूज़ किया इसलिए ये मैं आपके लिए भी लेके आई हूँ आप इन दोनों को बाय कर लें और अब मैं आपको बताऊँगी कि आपने इसको किस तरह से अप्लाई करना और किस तरह से आपने इसको यूज़ करना आपने इस तरह से यूज़ नहीं करना आपने एक लेनी है इस तरह का बाउल लेना है और आपने ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि कोई भी आपने स्टील का जो स्पून है वो आपने नहीं लेना आपने कोई भी प्लास्टिक का स्पून ले लेना कोई भी प्लास्टिक का चम्मच आपने यूज़ करना है ठीक है जैसे कि मेरे पास नहीं था तो मैंने ये वाला लिया जो ऐसे मार्केट में मिल जाते हैं जब भी हम कोई चीज़ घर में टेक ओवर करते हैं तो हमें ये साथ फ्री में मिलता है तो मैंने यही स्पून लिया आपने भी इस तरह का यूज़ करना है क्योंकि स्टील के जो प्रोडक्ट्स अगर हम अपनी स्किन के लिए अपने हेयर प्रोडक्ट्स में यूज़ करते हैं तो वो हमारे रिजल्ट जो होते हैं वो नहीं देता हमारे रिज़ल्ट को ठीक है वो हमारी स्किन को ख़राब करता है तो आपने ये चीज़ माइंड में रखनी है कि एक आपका ये जो बाउल भी हो वो प्लास्टिक का हो स्टील का बाउल ना हो या फिर कोई भी शीशे का बाउल ले लें कोई भी ऐसा बाउल ले लें मैंने ये वाला बाउल लिया और साथ आपका प्लास्टिक का चम्मच हो तो आपने क्या करना है आपने इसको ओपन करना है और आपने इसको निकाल लेना जितना आपको चाहिए ये मैं आपके सामने बना रही हूँ लाइव बना रही हूँ और ये वाइटनिंग है ईद पे आपके हाथ पाँव इतने शाइन करेंगे ना आप खुद भी पहचान नहीं सकेंगे कि ये आपके ही हैं बस आपने इसको यूज़ करना वो किस तरह से यूज़ करते हैं वो भी सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी ठीक है आपने ले लिया आपने इसको ले के और साथ आपने हम और भी ले, ले लेते हैं इसको ठीक है ये आपने ले लिया और साथ आपने ये क्लोकोटोन जो है ये आपने ले लेना ले ले ठीक है ये आपने ओनली टू स्पून ये आपने टू स्पून इसमें ऐड करना है ज़्यादा ऐड नहीं करना आपने ओनली टू जैसे कि ये मैं आपके सामने डाल रही हूँ ठीक है ये एक और ये हमारा अगेन सेकेंड ठीक है बस आपने भी इतना लेना ठीक है दो आपने इसको अंदर ऐड कर लिए ऐड करने के बाद हम इसको मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है इसको ये देखें ये मिक्स कर लेना हमने इसको अच्छी तरह से आपके हाथ पाँव इतने शाइन करेंगे ना इससे कि आप खुद भी नहीं पहचान सकेंगे ये आपको दो दिन के अंदर ही रिज़ल्ट दे देगा ब्लैक से ब्लैक स्किन भी इसे बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है ये मैंने खुद इसको अप्लाई किया और तभी मैंने आप लोगों के साथ भी इसको शेयर किया अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ये मैंने पहले बनाया हुआ था ये देखें जैसे ये मेरा खत्म हुआ है तो मैं अगेन बना रही हूँ आपको नज़र आ रहा होगा कि ये मेरा इसमें मैंने पहले बनाया था वो ख़त्म हो गया तो मैं अगेन बना रही हूँ आप कोई भी ले लें प्लास्टिक का कोई भी आप इस तरह बॉक्स ले लें कोई कुछ भी आप ले लें जिसके अंदर आप इसको स्टोर करके रख सकें जिससे आप ईजिली इसको निकाल लें मैंने ये वाला बॉक्स लिया क्योंकि मेरे पास ये पहले से था तो मैं इसके अंदर ही इसको बनाती हूँ तो मैं अगेन इसको आज बना रही हूँ अगर तो आपको ये नज़र आ रहा होगा मैं सारा इसमें डाल दिया आप आपने इसको अप्लाई पता कैसे करना है आपने ऐसे डायरेक्ट इसको अप्लाई नहीं कर देना अपनी स्किन पर ऐसे किसी भी मॉइस्चराइज़र को डायरेक्ट अगर आप अप्लाई करते ना स्किन पे तो वो आपको वो वाला रिजल्ट नहीं देता जित जिसका आप चाह रहे होते हैं तो आपने इसके लिए क्या करना है? जैसे आप अपने हैंड को जैसे वॉश करते हैं अपनी बॉडी या जैसे आप शॉवर लेके आते हैं तो आपकी बॉडी में आप टॉवल से उतना उसको जो पानी है ना उसको इतना वो करें कि वो पानी बिल्कुल ख़त्म ना हो बॉडी से आपकी जिसम के ऊपर पानी महसूस होना चाहिए कि आपका जिसम गीला है आपके हाथ गीले हैं आपका मुँह गीला है तब आपने इसको अप्लाई करना है ये नहीं कि आपने ड्राई स्किन के ऊपर इसको डायरेक्ट लगा लगा लेना ऐसा नहीं करना आपने क्या करना है आपने जैसे आप हैंड वॉश करके आते हो आपने हल्का सा उसको टॉवल से करना है ज़्यादा उसको ऐसे घिस घिस के साफ़ नहीं करना है। जिसकी वजह से आपका बिल्कुल जो है वो स्किन से ऑयल निकल जाए ऐसा नहीं करना आपने हर किस नहीं करना तो आपने क्या करना है जैसे आप हैंड वॉश करके आएंगे आपके हाथ गीले गीले होंगे आपने हल्का सा से उसको करना है एज दोनों साइड से इस तरह से आपने दोनों साइड से उसको कर दिया ठीक है आपने बिल्कुल उसको इस तरह घिस घिस के साफ़ नहीं करना कि आपको बिल्कुल ड्राई हो जाए स्किन तक आपने नहीं करना फिर आपने हल्की से अमाउंट में इस लेना है लेके आपने इसको इस तरह से करके और इस तरह से इसको अपनी स्किन पर जो है वो मसलना है ठीक है मसाज करनी है जिस जिस एरिया में एरियाज में आप इसको अप्लाई करेंगे लगाएंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि कितना इफेक्टिड है ये कितना इफेक्टिव है ये ठीक है आपको इसके रिजल्ट्स नज़र आ जाएंगे कितना ये मतलब कि आपकी स्किन को मुलायम कर देता है ये देखिए जैसे कि आपको नज़र आ रहे होंगे इसके रिजल्ट भी बहुत अच्छा है ये बहुत अच्छे रिजल्ट हैं इसके ईद तक आपकी स्किन शाइन करेगी गिलास स्किन आपकी बन जाएगी चमकने लग जाएगी आपकी स्किन तो इसको लें बाय करें और मार्केट से माह रमज़ान में आप यही करें इसको अप्लाई करें अपनी स्किन पे और ईद पे आप भी अपने हाथ पाँव को खूबसूरत बनाएं बस ये दोनों प्रोडक्ट्स आपने ले लेनी है जैसे आप वॉश करके तो अपने अपने हाथ अपने पाँव अपनी बॉडी जैसे शावर आप ले लेते हैं तो आप मॉइस्चराइज़र कोई भी ना लें अगर आप अपना कोई मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं अदर कंपनीज़ का जैसे कि निविया हो गया पोंट्स हो गया इस तरह के डिफरेंट टाइप के मॉइस्चराइज़र होते हैं आप उसके अंदर भी अगर इसको टू स्पून इसके मिक्स करके अपनी स्किन पे अप्लाई करते हैं तो ये बहुत अच्छे रिज़ल्ट देगा बाकी आपके सामने है कि मैंने ये अप्लाई किया आपको नज़र आ रहा हो कि स्किन कितनी मुलायम हो गई है इससे और काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देता है इस तरह की मैं आपके लिए वीडियोज़ लेके आती हूँ जिससे आपको फ़ायदा हो होप्स ऑफ आपको समझ आ गया होगा कि कितना ईजी और कितना आसान और कितना रीज़नेबल प्राइस में आपको ये एक वाइटनिंग टिप मिली है तो अगर तो आप मेरे चैनल पे न्यू हुए मेरे चैनल को लाइक वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी न्यू आती वीडियोस आप तक पहुंचे और अगर आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी है तो आप कमेंट्स भी कर सकते हैं वो आपकी मर्जी है आई होप कि आपको समझ आ गया होगा इंशाल्लाह आपके साथ मुलाकात होगी मेरी न्यू वीडियो में तब तक अपना ख्याल हाफिज़